बाइक में मैं बता रही हूँ। तो आप अपनी बाइक के साथ क्या पंगे करते रहते हो चीजों के साथ? ऐसे भी बात है, मजा हुआ। अगर आप मेरी वीडियो देखते हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। मैंने निकाल दिया है ये, मैं यहाँ से नेट खोलूंगा। और ये मैं जो भी यूज कर रहा है स्क्रूड्राइवर है, नॉर्मल वाला। नहीं निकाल दो। अब मैं कहता हूँ कि ये पूरा खुल गया, देखो ना पूरा खुलेगा ना। फिर इसके अंदर मैंने गंद गुंद है वो साफ करके मैं चलाऊँ। तो भैया इसमें बहुत टाइम लगेगा, इसलिए मैं फॉरवर्ड कर रहा हूँ।